बच्चा काफी तेज खांस रहा था क्योंकि उसकी छाती में कफ जम गया था। तो इसी परेशानी को देखते हुए मैं नीचे व्यू प्रोडक्ट में गया और देखो गाइस क्या लेकर आया, और इसकी प्राइस 1299 रुपीज है। तो चलिए इसे खोल कर देखते हैं। लेकिन अगर आप बॉय हो तो इस वीडियो को लाइक करो, और अगर आप गर्ल हो तो कमेंट में #गर्ल जरूर लिखे। तो ये है नेबुलाइजर कंप्रेसर। इसके साइड में ऑन ऑफ का बटन है और एयर के लिए दोनों तरफ होल दिए हुए हैं। इसके ऊपर एक फिल्टर लगा हुआ है और ऐसे मुझे 4 मिले। इसके साथ मुझे मास्क भी मिला और इस होल के अंदर उसे लगाना होता है। मास्क को खोलकर उसमें दवा डाली और उसे बच्चे का लगाकर ऑन कर दिया। इसकी भाप लेकर बच्चे को काफी राहत मिली। बाकी आपको भी ये चाहिए तो नीचे व्यू प्रोडक्ट में जाकर मंगा